हेलो दोस्तों, जय माता दी। अंजलि की किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे लौकी की बर्फ़ी, जो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होती है। देखिए, बहुत ही सॉफ्ट बनाएंगे। इसके लिए हम लौकी ले लेंगे। हमने एक लौकी ली थी, उसमें से थोड़ी सी निकाल दी, ज़्यादा थी इसलिए। ये 1 किलो लौकी है। अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। मैंने छील कर धो लिया पहले से ही। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। देखिए, हमने कद्दूकस कर ली है लौकी सारी। अब इसका जो पानी है वो हम निचोड़ देंगे, क्योंकि लौकी में बहुत सारा पानी होता है। अब हम इसको निचोड़ देंगे अच्छे से। देखिए, इस तरीके से ये बहुत ही टेस्टी बनती है। हम लोग त्योहारों पर घर पर बर्फ़ी बनाकर खाएं, वो बहुत अच्छी होती है। मार्केट की तो सब लोग खा लेते हैं, घर पे बनाने का स्वाद ही अलग होता है। देखिए, इस तरीके से सारी लौकी हम निचोड़ लेंगे अच्छी तरीके से, और हम कढ़ाई में रखते जाएंगे। देखिए, हमने सारी लौकी निचोड़ ली है अच्छे से। इस पानी को हम साइड में रख देंगे। देखिए, निचोड़ने के बाद कुछ ऐसी दिख रही है। अब हम गैस पे चढ़ा देंगे कढ़ाई को। देखिए, अब हम इसको थोड़ी देर ऐसे ही भूनेंगे। अभी इसमें चीनी ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि इसका जो पानी है वो सारा जल जाए। क्योंकि लौकी में चीनी डालने के बाद पानी बहुत छूटता है, इसलिए जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो हम पहले ही जला देंगे अच्छे से, जिससे कि हमारी चाशनी बाद में जल्दी बन जाए, कम पानी छोड़े लौकी। देखिए, चला चला कर अच्छे से इसे हम भूनेंगे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके अभी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पूरी देखें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी अगली वीडियो जब भी पड़े तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए, अच्छी तरीके से इसको भूनेंगे चला चला कर। दोस्तों, लौकी की बर्फ़ी एक बार बनाकर खाओगे, मार्केट की बर्फ़ी खाना ही भूल जाओगे, इतनी टेस्टी होती है। देखिए, अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। 1 किलो लौकी ली थी, तो हमने 1 किलो से थोड़ी सी कम चीनी ली है, मतलब लगभग 1 किलो ही है। आप जितनी लौकी लें उतने ही हिसाब से चीनी ऐड करें, तो हमारी बर्फ़ी बहुत ही अच्छी जमती है और बहुत ही सॉफ्ट रहती है। खाने में भी बहुत ज़्यादा मीठी नहीं होती है। अभी इसमें हम खोया भी ऐड करेंगे, इसलिए हम इसको चला चला कर गैस पर चाशनी बनने देंगे। इसमें हमारी लौकी भी पक जाएगी और चाशनी भी बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए, लौकी ने तब भी देखो कितना पानी छोड़ा है। अब मैंने इसे मीडियम गैस पर ही पकाएंगे, अच्छे से चाशनी को चला चला कर पकाएंगे। देखिए दोस्तों, देखिए हमारी चाशनी कुछ अभी ऐसी हुई है, अभी पूरी तरीके से नहीं बनी है। एकदम गाढ़ी कर लेंगे चाशनी। जब हमारी चाशनी कढ़ाई में जमने लगे तभी समझो चाशनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। हम अच्छे से चला चला कर इसको गाढ़ा करेंगे, क्योंकि खोया डालने के बाद अपने आप ही ये थोड़ी सी पतली हो जाएगी। अच्छे से जब तक चाशनी बने नहीं तब तक हमारी बर्फ़ी अच्छे से जमेगी नहीं, इसलिए चाशनी को सही तरीके से पकाना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों देखिए, अब हमारी चाशनी बनने ही वाली है। देखिए, चलाते ही रहेंगे इस स्टेज पर, वरना हमारी लौकी जल जाएगी। इस स्टेज पे रुकेंगे नहीं। देखिए, एकदम हो गई ना गाढ़ी, लौकी में सारी चीनी लपेट गई है। देखिए, इस तरीके से।
अब हमारी चाशनी बनकर तैयार है अच्छे से। अब हम इसमें मावा ऐड कर देंगे। हमने 250 ग्राम मावा लिया था, वो हमने कद्दूकस कर लिया है मावे को, जिससे कि हमें मिलाने में ज़्यादा परेशानी ना हो, जल्दी से हमारा मावा बर्फ़ी में मिल जाए। देखिए अच्छे से मिला लेंगे इसको मिक्स करके, ऐसे ही चला चला कर मिलाएंगे। देखिए हमारा मावा अच्छे से मिल चुका है। हमने थाली तैयार कर ली है, पहले से ही थोड़ा सा घी थाली में लगा दिया है, जिससे कि हमारी बर्फ़ी अच्छे से नीचे से निकल जाए काटें तब। देखिए अब हम इसे अच्छे से फैला लेंगे थाली में। मोटी पतली आप जैसी भी फैलाना चाहते हैं उस तरीके से आप फैला सकते हैं। मैंने थोड़ी पतली ही रखी है, तब भी पूरी थाली में नहीं हम फैलाएंगे क्योंकि फिर ज़्यादा पतली हो जाएगी। देखिए अब हम इसे आधे से 1 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे, जिससे कि हमारी बर्फ़ी जम जाए। हमने आधे घंटे के लिए रखा है। देखिए हमारी बर्फ़ी जम गई है, अभी थोड़ी सी कम जमी है, लेकिन तब भी हम आपको थोड़ा काट के दिखाएंगे। आप 1 घंटे रखेंगे तो फिर अच्छे से बर्फ़ी जम जाएगी और हमारे पीस भी अच्छे कटेंगे। देखिए इस तरीके से हम अपने साइज, जो भी आप साइज़ देना चाहें उस तरीके से आप पीस काट सकते हैं इसका। देखिए हमारी अभी थोड़ी सी गीली है, अच्छे से जमी नहीं है, अभी थोड़ी देर और रखेंगे तो जम जाएगी। देखिए इस तरीके से पीस काट लेंगे सारे। बहुत ही टेस्टी बनती है लौकी की बर्फ़ी। आप एक बार घर पे ज़रूर बना के देखना। हम लोग त्योहारों पे घर पे बर्फ़ी बनाएं तो वो बात ही अलग होती है। मार्केट की बर्फ़ी इतनी अच्छी नहीं लगती है, मंगाने को तो सब मंगा लेते हैं, बनाकर खाओ वो मज़ा ही अलग है। देखिए इस तरीके से काट लेंगे सारी पीसेस। देखिए हमने सारे पीस काट लिए हैं, हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार है। आप एक बार घर पर ज़रूर बना के देखना, फिर मुझे बताना कि आज की बर्फ़ी आपको, लौकी की बर्फ़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी है। देखिए है ना एकदम सॉफ्ट सी, कोई भी खा ले। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय माता दी।